ओके, स्क्रीन क्लियर है, स्टार्ट करें। यस ओके, सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस व्हाट इज रेम एंड इट्स टाइप। ओके, नाउ टुडे वी विल डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज रोम, व्हिच इज अगेन टाइप प्राइमरी मेमोरी। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल रोम, रोम स्टैंड्स फॉर रीड ओनली मेमोरी। So it is a memory device or a storage medium that is stores information permanently. That you have to keep in mind that ROM is a memory device or a storage device which can store the information permanently. It is also a primary memory unit. We know it is comes into the category of primary memory unit of a computer, along with the random access memory. Like RAM is the primary memory, similarly ROM is also comes into that category. So it is called read only memory, as we can only read the programs and data stored on it but cannot write on it. As far as the name suggests, it is a read only memory. That means we can only read the programs and data stored on it. But we cannot able to write on it. It is restricted to reading words that are permanently stored within the unit. So as I told you, we cannot able to write on the ROM chip because it is restricted by the manufacturing company. We cannot write anything on the ROM chip. So it is only for reading words which are stored permanently within that unit. Now if we imagine the diagram of ROM chip which are fitted on the motherboard, so it will look like this. As you can see in the diagram, this is ROM chip. The manufacturer of ROM fills the program into ROM. In the last lecture, I told you that who will write the program on ROM chip. So manufacturer, that means a company who designed the ROM chip, that can only fill the programs or data into the ROM chip. And what kind of data written into the ROM chip, I told you in the last lecture, that all the programming related to the BIOS, basic input output system, will check all the necessary hardware equipment or component which are fitted into the motherboard. These programs are written into the ROM chip, and ROM chip, the reading of ROM chip will be done at the time of booting process, before the booting process, right? So the manufacturer of ROM fills the program into ROM at the time of manufacturing the ROM. So ROM chip जब बन रही होती है, जिस manufacturing company के through वो design हो रही है, वही manufacturing company उसके अंदर वो सभी programs की writing करेगा, और उस program के अंदर जो data होगा वो ये होगा कि कितने peripheral devices और motherboard में कितने component connected है। सो दैट बूटिंग प्रोसेस के पहले वो सभी डिवाइसेस और सभी पेरिफेरल डिवाइसेस चेक हो जाए कि कोई डिसकनेक्ट तो नहीं है। आफ्टर दिस द कंटेंट ऑफ द रोम कैन नॉट बी अल्टर्ड। एक बार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जब इस रोम चिप में प्रोग्राम्स को फिट कर देती है, उसके बाद उसमें हम अल्टरेशन नहीं कर सकते, उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं कर सकते। Which means you cannot reprogram, rewrite,
और इरेज इट्स कंटेंट लेटर. तो इसका मीनिंग यही हुआ कि हम उसमें एक ही बार प्रोग्राम कर सकते हैं और वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करेगी जो उसको डिजाइन कर रही है. उसके बाद हम उसको रीप्रोग्राम, दैट मींस एग्जिस्टिंग प्रोग्राम को इरेज करके हम कोई नया प्रोग्राम ऐड करना हो तो हम वो नहीं कर सकते. सो यू कैन नॉट रीप्रोग्राम, रीराइट और इरेज इट्स कंटेंट लेटर ऑन. हाउएवर देयर आर सम टाइप्स ऑफ रोम where you can modify the data. So ये एक बड़ी प्रॉब्लम थी कि रोम चिप को एक बार अगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी डिज़ाइन कर देती है तो उसके बाद हम रोम चिप को, रोम चिप में कुछ भी री राइटिंग नहीं कर सकते, राइट. सो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रोम के कुछ नए वर्जन्स डेवलप किए गए, डिज़ाइन किए गए, ताकि हम एटलीस्ट एक बार दो बार उसके अंदर हम इरेज कर पाए. कि कई बार एट लास्ट समय पता चलता है कि कुछ प्रोग्राम्स रह गए और अगर रोम चिप ऑलरेडी फैब्रिकेटेड हो चुकी है किसी कार्ड पर तो फिर हम उसके अंदर कुछ भी नया डेटा राइट नहीं कर सकते. दैट इज़ वाई कुछ अलग अलग टाइप्स की रोम चिप डिज़ाइन होनी स्टार्ट हुई जिसमें हम लोग डेटा को मॉडिफाई कर पाए. तो जो रिस्ट्रिक्शन था वो धीरे धीरे हटना स्टार्ट हुआ और रोम के नए नए वर्जन्स, जो नई नई चिप है जिसको हम अलग अलग नाम से अब हम कॉल करना स्टार्ट करेंगे, वो रोम चिप यहाँ पे डिज़ाइन होनी स्टार्ट हुई. रोम कंटेंस स्पेशल इंटरनल इलेक्ट्रॉनिक फ्यूजेस. क्योंकि हम लोग अब थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक फील्ड की बात कर रहे हैं तो ये बात आपको समझ आनी चाहिए कि इसके अंदर कुछ फ्यूजेस लगे होते हैं, राइट. फ्यूजेस का मीनिंग ये होता है कि अगर ट्रांजिस्टर में कंप्लीट उसका जो सैचुरेशन पॉइंट होता है जितना कि वो चार्ज को स्टोर कर पाए, वोल्टेज को स्टोर कर पाए, तो अगर उसके अंदर उतना चार्ज चला जाता है तो हम उसे कहते हैं फ्यूजेस. जैसे ट्रांजिस्टर में सपोज उसकी कैपेसिटी अगर 5 वोल्ट को ऑक्यूपाई करने की है तो अगर 5 वोल्ट हम उस ट्रांजिस्टर को अप्लाई कर देते हैं तो वो फ्यूज़ हो जाएगा. That can be programmed for a specific interconnection pattern. The binary information is stored in the chip is specified by the designer and then enabled embedded in the unit at the time of manufacturing from the required interconnection pattern. इसके अंदर जो information की feeding होती है वो इंफॉर्मेशन की फीडिंग उसी पैटर्न में होती है जैसे कि आप गेट्स का इंटरकनेक्शन करते हैं. अभी आपको क्लियर करूंगा किस तरह से इसकी डिजाइनिंग होती है रोम चिप की. वंस द पैटर्न इज एस्टेब्लिश, एक बार अभी हमने कोई पैटर्न बना दिया है कि हमें किस तरह का बाइनरी इंफॉर्मेशन रोम चिप के अंदर फिट करना है, इट स्टे विथ इन द यूनिट Even when the power is turn off, power के turn off होने के बाद भी वो pattern as it is उस ROM chip के अंदर रहता है. So it is non-volatile memory. और हमें पता है कि अगर turn off होने के बाद भी अगर ROM chip के programs erase नहीं होते हैं तो उसे हम non-volatile memory कहते हैं. So it is called नॉन वोलेटाइल मेमोरी. तो ये वर्ड आपको याद रखना है. नॉन वोलेटाइल मीन्स पावर कट ऑफ होने के बाद भी अगर डेटा स्टे होता है, रहता है, एग्जिस्ट करता है, दैट मीन्स इट कम्स इनटू द कैटेगरी ऑफ नॉन वोलेटाइल मेमोरी एंड इट होल्ड्स द इंफॉर्मेशन इवन व्हेन द पावर इज टर्न ऑफ. पावर टर्न ऑफ होने के बाद भी इंफॉर्मेशन को होल्ड करके रखता है, ऐसी मेमोरी नॉन वोलेटाइल कहलाती है और वही हमारी रोम चिप है. The simple example of ROM is the cartridge used in video game console that allow a system to run many games. यदि आपने video games खेला हुआ है तो उसमें एक cartridge होती है जो कि कई सारे games को allow करती है. The data which is stored permanently on a personal computer and other electronic devices like smartphones, tablet, TV, AC, etc. is also an example of ROM. So, हर वो डिवाइसेज जो डेटा को परमानेंटली स्टोर करके चलती है
चाहे वो आपका पर्सनल कंप्यूटर हो या किसी अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो, वो स्मार्टफोन भी हो सकते हैं, टैबलेट्स हो सकते हैं, टीवी हो सकते हैं, गैजेट्स हो सकते हैं, राइट, डिजिटल कैमरे हो सकते हैं, सभी में एक प्री डिफाइंड सर्किट रिक्वायर्ड होता है जो उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट वाली जो इन्फॉर्मेशन है जिससे वो ऑपरेट होता है या उसके जो कंपोनेंट ऑपरेट होते हैं उनकी प्रोग्रामिंग तो उसके अंदर बिल्ट इन होती ही है। तो मुझे कह सकते हैं इसका मतलब ये हुआ कि रोम चिप केवल कंप्यूटर में मदरबोर्ड में नहीं लगती, ऐसी हर वो रिक्वायरमेंट जहाँ पर प्रोग्राम्स परमानेंटली स्टोर करना है और इरेज होने के बाद भी या कट ऑफ होने के बाद भी, पावर कट ऑफ होने के बाद या सिस्टम के शट डाउन होने के बाद या डिवाइस के शट डाउन होने के बाद भी यदि हमें कोई डेटा चाहिए तो इस तरह के रिक्वायरमेंट को रोम चिप ही फुलफिल करेगी। फॉर एग्जाम्पल वेन यू स्टार्ट योर कंप्यूटर द स्क्रीन डज नॉट अपियर इंस्टेंटली। इसमें इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि जब हम सिस्टम को स्टार्ट करते हैं तो हमारी स्क्रीन तुरंत ही अपियर नहीं होती कि आपने पावर ऑन किया, सीपीयू का बटन आपने ऑन किया, स्टार्ट किया और तुरंत ही ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आ गया। इट इज़ नॉट पॉसिबल, दैट मीन्स स्क्रीन डज नॉट अपियर इंस्टेंटली वेन यू स्टार्ट द सिस्टम, इट टेक्स टाइम टू अपियर, वो थोड़ा सा टाइम लेती है। एज देयर आर स्टार्टअप इंस्ट्रक्शन स्टोर्ड इन रोम, क्योंकि कुछ स्टार्टिंग के जो इंस्ट्रक्शंस हैं विच आर स्टोर्ड इन टू द रोम चिप दैट हैज़ टू बी रीड बाय द प्रोसेसर फर्स्ट, राइट, विच आर रिक्वायर्ड टू स्टार्ट द कंप्यूटर ड्यूरिंग द बूटिंग प्रोसेस। तो बूटिंग प्रोसेस के समय रोम चिप के इंस्ट्रक्शन को रीड करना जरूरी होता है, उसके बाद ही बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट होती है। द वर्क ऑफ द बूटिंग प्रोसेस इज टू स्टार्ट द कंप्यूटर। तो रोम चिप के कंटेंट को रीड करने के बाद बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी, देन द बूटिंग प्रोसेस के अंदर कंप्यूटर उन सभी चीज़ों को लर्न रीड करता है जो कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस और कमांड्स के कलेक्शन को बनाने में हेल्प करती है। सो इट लोड्स द ऑपरेटिंग सिस्टम इनटू द मेन मेमोरी इंस्टॉल्ड ऑन योर कंप्यूटर। तो आपके कंप्यूटर में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हुआ है उसके कर्नल पार्ट को लोड करना स्टार्ट कर देते हैं। द बायोस प्रोग्राम विच इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द कंप्यूटर मेमोरी रोम is used by the microprocessor. तो ये भी आपको क्लियर होगा कि BIOS की एक सेटिंग होती है कंप्यूटर में जो कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम कहलाता है। दैट मीन्स यदि आप सिस्टम को बूट करते हो या सिस्टम को आप रीस्टार्ट करते हो और अलग अलग कंप्यूटर सिस्टम में अलग अलग की के कॉम्बिनेशंस गिवन है, किसी में यदि आप बूटिंग प्रोसेस में F10 को कंटिन्यूसली दबाते हो तो भी आप BIOS की सेटिंग में जा सकते हो, किसी किसी कंप्यूटर में F12 में होता है, किसी में F2 में होता है। तो बूटिंग स्टार्ट जब होती है तो आपको स्क्रीन पे राइट हैंड साइड के बॉटम कॉर्नर पे लिखा होता है कि यदि आपको BIOS की सेटिंग में जाना हो तो कौन सा की एलोकेटेड है उस पर्टिकुलर कंप्यूटर के लिए। तो यदि आप बूटिंग प्रोसेस के समय वो की प्रेस कर देते हैं तो आप उस सिस्टम के BIOS प्रोग्रामिंग में चले जाते हो और BIOS प्रोग्रामिंग में वो सभी इंफॉर्मेशन जो रोम चिप में लिखी हुई है वो सभी वहाँ पे शो हो जाती है। तो एज ए एंड यूज़र आप भी BIOS के प्रोग्राम देख सकते हो और ये रोम चिप का कंटेंट होता है, इसी BIOS प्रोग्राम को रीड किया जाता है जो कि रोम चिप के अंदर प्रोग्राम्ड किए जाते हैं, राइट। तो यदि कोई आपसे क्वेश्चन करे कि रोम चिप के अंदर के प्रोग्राम्स कौन से प्रोग्राम्स होते हैं तो कंप्यूटर में लिखे हुए सभी BIOS के प्रोग्राम, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम के जितने भी प्रोग्राम्स हैं, जो भी डिफॉल्ट सेटिंग्स हैं हार्डवेयर की, वो सभी BIOS के प्रोग्रामिंग में होता है। और इसको आप आसानी से देख सकते हैं कि आपके कंप्यूटर में रोम चिप में क्या लिखा हुआ है, उसको किस तरह से प्रोग्राम्ड किया हुआ है मैन्युफैक्चरर ने। So the BIOS program, which is also present in the computer memory ROM, is used by the microprocessor. जो भी आपके कंप्यूटर में microprocessor लगा है वो booting process में इसको properly read करता है। It allow you to open the computer and connect the computer with the operating system. और BIOS की programming जब start होती है तो वो आपके computers को उन सभी डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर देता है, साथ ही साथ ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ भी आपको कनेक्ट कर देता है।
सो रोम चिप का रीड होना और बूटिंग प्रोसेस का कम्प्लीटली सक्सेसफुल फिनिश होना ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अदरवाइज आप सिस्टम के हार्डवेयर को, उसके पेरिफेरल डिवाइसेस को, उसके रिसोर्सेस को प्रॉपरली एक्सेस नहीं कर पाओगे। नाउ रोम इज यूज टू स्टोर फर्मवेयर। रोम इज यूज टू स्टोर फर्मवेयर विच इज अ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम विच रिमेन्स अटैच टू द हार्डवेयर और प्रोग्राम्ड ऑन अ हार्डवेयर डिवाइस लाइक अ कीबोर्ड, हार्ड ड्राइव, वीडियो कार्ड एक्सेट्रा। सो रोम का यूज फर्मवेयर को भी स्टोर करने के लिए किया जाता है। अभी जो फर्मवेयर है ये एक कंप्यूटर ही आप मान के चले, इसमें भी हम ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, केवल आप इतना अंडरस्टैंड करें कि रोम इज ऑल्सो यूज टू स्टोर फर्मवेयर। फर्मवेयर में भी इसको स्टोर करने के लिए रोम चिप का यूज होता है विच इज अ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। कुछ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स होते हैं फर्मवेयर विच रिमेन अटैच टू द हार्डवेयर, जो कि हार्डवेयर के साथ अटैच होते हैं और प्रोग्राम्ड ऑन हार्डवेयर। किसी हार्डवेयर डिवाइस पर अगर हमें कोई प्रोग्रामिंग करनी है तो उसे हम फर्मवेयर कह सकते हैं। जैसे कीबोर्ड की प्रोग्रामिंग की गई है, हार्ड डिस्क की प्रोग्रामिंग की गई है, वीडियो कार्ड्स की प्रोग्रामिंग की गई है। तो यदि हम हार्डवेयर की प्रोग्रामिंग को किसी डिवाइस पर फिट करें तो हम उस प्रोग्राम्स को फर्मवेयर कह सकते हैं, क्योंकि एक नॉर्मल प्रोग्राम नहीं है। अगर अदरवाइज हम उसे प्रोग्राम कहते हैं या एप्लीकेशन प्रोग्राम कहते हैं, बट ये डायरेक्टली हार्डवेयर कैसे चलेंगे उसके बारे में प्रोग्राम्स होते हैं, इसलिए इनको हम फर्मवेयर कहते हैं और ये थोड़े स्पेशल होते हैं। इट इज स्टोर्ड इन द फ्लैश रोम ऑफ अ हार्डवेयर डिवाइस। तो हर एक हार्डवेयर की एक फ्लैश मेमोरी होती है, उसी के अंदर उसके फर्मवेयर के प्रोग्राम लिखे जाते हैं। इट प्रोवाइड इंस्ट्रक्शन टू द डिवाइस टू कम्युनिकेट एंड इंटरेक्ट विद द अदर डिवाइसेस। फर्मवेयर प्रोग्राम ऐसे इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करते हैं जिससे कि वो डिवाइसेस किसी दूसरे डिवाइसेस के साथ प्रॉपरली कम्युनिकेट कर पाती हैं। जैसे आप मदरबोर्ड से कनेक्शंस करते हैं तो सीपीयू का कनेक्शन मेमोरी से, मेमोरी का कनेक्शन सीपीयू से, कीबोर्ड का कनेक्शन मदरबोर्ड से, ये आपस में कंपोनेंट प्रॉपरली कम्युनिकेट कर पाए, इसलिए फर्मवेयर सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल होना जरूरी होते हैं और वो फर्मवेयर रोम चिप में ही लिखे जाते हैं। ब्लॉक डायग्राम ऑफ रोम, अगर हम देखें कि रोम का ब्लॉक डायग्राम कैसा होता है, सो टू रेस्ट टू द पावर एन क्रॉस एम इस साइज की रोम चिप होती है, राइट। रोम चिप में जो 2 की पावर n है, वहां पे जो n है ये है इनपुट्स और m है वो है आउटपुट्स। तो अगर हम 4 इनपुट देते हैं, राइट, अगर हमारे पास सिलेक्शन लाइन 4 की है तो 2 की पावर n दैट मींस 16 आउटपुट मिलेंगे और हर एक आउटपुट की जो लेंथ होगी वो होगी m वॉट्स। ये एक ब्लॉक डायग्राम है रोम चिप का, जिसमें इनपुट्स होते हैं, आउटपुट्स होते हैं और बीच में सिलेक्शन लाइन होती है। तो ये हमें साइज बताता है कि रोम चिप की साइज कितनी हो सकती है। यदि आपको याद हो कि हमने जब डिकोडर डिज़ाइन किया था तो डिकोडर में यदि हम 2x4 का डिकोडर बनाते हैं, 2x4 का, तो उसमें हम 2 इनपुट देते हैं और 4 आउटपुट लेते हैं, राइट। तो इस तरह से रोम चिप का भी ब्लॉक टाइम होगा और इसे डिजाइन करने के लिए हमें डिकोडर और ऑर गेट लगते हैं। द ब्लॉक डायग्राम ऑफ रोम हैज एन इनपुट लाइंस एंड एम आउटपुट लाइंस। ईच बिट कॉम्बिनेशन ऑफ इनपुट वेरिएबल इज नोन एज एड्रेस। यहाँ पे जो हर बिट का जो कॉम्बिनेशन है जो इनपुट में दिया जाता है उसको हम कहते हैं एड्रेस। एक्चुअली में हम वो एड्रेस देना चाहते हैं जो बिट में रिप्रेजेंट हो और जो भी हम डिजायर आउटपुट को चाहते हैं, आउटपुट लाइन पर हमें कौन सा वर्ड चाहिए या हमें कौन सा वर्ड को सिलेक्ट करके आउटपुट लाइन पे सिलेक्ट करना है, आउटपुट लाइन पे ट्रांसफर करना है, राइट। जैसे आप डिकोडर का यूज़ यदि आप देखें, प्रीवियस क्लासेस में हमने डिकोडर सर्किट डिज़ाइन किया था,
सो यदि हमें टू सेलेक्ट करना है तो उस हिसाब से हम इनपुट पास करते हैं, यदि हमें फोर सेलेक्ट करना है तो उस हिसाब से हम इनपुट पास करते हैं बाइनरी में। सो इसी तरह से हमें एन इनपुट लाइन गिवन होती है और एम आउटपुट लाइंस हमें आउटपुट में गिवन होती है। इनपुट लाइंस को हम कुछ बिट के कॉम्बिनेशन में पास करते हैं जो कहलाते हैं एड्रेस, कि हमें कौन सा वर्ड चाहिए या कौन सा आउटपुट चाहिए उस हिसाब से हम एन इनपुट लाइन सजेस्ट करते हैं। ईच बिट कॉम्बिनेशन दैट कम्स आउट थ्रू आउटपुट लाइन्स इज कॉल्ड वर्ड। आउटपुट लाइन पर जो भी आउटकम्स हमें मिलता है, जो रिजल्ट हमें मिलता है, वो मिलता है वर्ड। द नंबर ऑफ बिट वर्ड बिट पर वर्ड इज इक्वल टू द नंबर ऑफ आउटपुट लाइन्स। जितने नंबर ऑफ बिट्स पर वर्ड इज इक्वल टू द नंबर ऑफ आउटपुट लाइन्स एम, एम की जो साइज होगी वही हमारे वर्ड की साइज होगी। इसका मीनिंग यह हुआ कि अगर यहाँ पे जो एम की साइज होगी उतना ही वर्ड्स हमें साइज में मिलेगा। तो अगर 4 बिट का वर्ड है तो हमें आउटपुट में 4 बिट का ही वर्ड मिलने वाला है। 8 बिट का वर्ड होगा तो हमें आउटपुट में 8 बिट का ही वर्ड मिलेगा, राइट? द एड्रेस ऑफ अ बाइनरी नंबर रेफर्स टू वन ऑफ द एड्रेस ऑफ एन वेरिएबल्स। सो द नंबर ऑफ पॉसिबल एड्रेसेस विथ एन इनपुट लाइन्स इज 2^n। एन आउटपुट वर्ड हैज अ यूनिक एड्रेस एंड एज देयर आर 2^n डिस्टिंक्ट एड्रेसेस इन अ रोम, देयर आर 2^n सेपरेट वर्ड इन द रोम। द वर्ड ऑन द आउटपुट लाइन्स एट अ गिवन टाइम डिपेंड्स ऑन द एड्रेस वैल्यू अप्लाइड टू द इनपुट लाइन्स। यहाँ पे रोम की वर्किंग को एक्सप्लेन किया गया है कि हमें कौन से वर्ड को सिलेक्ट करना है, उस हिसाब से हमें एन को डिफाइन करना होता है, राइट? सो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ रोम, द इंटरनल स्ट्रक्चर कंप्राइजेस टू बेसिक कंपोनेंट। यदि हम रोम का इंटरनल स्ट्रक्चर देखें कि रोम किस तरह से डिजाइन होता है और कौन से इक्विपमेंट यूज होते हैं, सो देर आर टू डिवाइसेस बाय विच वी कैन डिजाइन रोम चिप, डिकोडर एंड ऑर गेट्स। अ डिकोडर इज अ सर्किट दैट डिकोड्स एन एनकोडेड फॉर्म सच एज बाइनरी कोडेड डेसिमल और बीसीडी। That means if you pass the binary information and you want to select the decimal number, you have to use the decoder circuit. A decoder circuit that decodes an encoded form such as binary coded decimal or binary decimal. So if you have suppose 00 pass kiya hai, you get 0 in the output lines. Suppose if you pass 01, that means you select, you get the output 1. If you pass 10, you get the output 2. And suppose you give the input 11, you get the output 3. So in this way, we can define the size of the decoder. We provide the input as a selection line and we got the output. So यहाँ पे जो output हमें मिलता है वो words में मिलता है, उसकी साइज होती है एम। सो द इनपुट इन द बाइनरी फॉर्म एंड आउटपुट इज इन इट्स डेसिमल इक्विवेलेंट। सो इनपुट हमें बाइनरी फॉर्म में देना होता है और आउटपुट हमें डेसिमल इक्विवेलेंट मिल जाता है। ऑल और गेट्स प्रेजेंट इन द रोम विल हैव आउटपुट ऑफ द डिकोडर एज देयर आउटपुट। अब ये उसका कनेक्शंस बता रहा है कि सभी और गेट में कुछ ना कुछ आउटपुट हमें जनरेट करना होता है। जैसे आपने डिकोडर में देखा था कि हर एक और गेट को हमने आउटपुट लाइन से कनेक्ट किया था, कुछ और गेट में 3 लाइन्स जा रही थी, कुछ और गेट में 4 लाइन्स जा रही थी। तो डिपेंड करता है कि कौन सा आउटपुट हमें चाहिए,
उस हिसाब से इनपुट्स हम लोग पास करते हैं और फिर वो पर्टिकुलर और गेट्स अपने अपने आउटपुट जनरेट करता है और एक डेसिमल इक्विवेलेंट तैयार करता है. लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ 64 क्रॉस 4 रोम चिप. स्ट्रक्चर इज शोन इन द फॉलोइंग इमेजेस. नीचे एक स्ट्रक्चर बना है जो बताता है कि 64 क्रॉस 4 रोम चिप का डिज़ाइन कैसा होगा. यहाँ पे 64 बताता है रोम की साइज और हर एक वर्ड जो कि आउटपुट में जनरेट होगा उस वर्ड की लेंथ होगी 4. तो 44 बिट के वर्ड्स जनरेट होंगे. 44 बिट के वर्ड्स उस रोम चिप में एम्बेडेड किए गए हैं, स्टोर किए गए हैं और उनके लिए एड्रेसेस जनरेट होंगे टोटल 64. तो उस रोम चिप में टोटल 64 नंबर ऑफ वर्ड्स स्टोर होने चाहिए और हर एक वर्ड की जो लेंथ है वो 4 बिट की होनी चाहिए. इसका मीनिंग ये है. अब 64 को सिलेक्ट करने के लिए, दैट मीन्स 64 नंबर ऑफ वर्ड्स को रैंडमली सिलेक्ट करने के लिए हमें कितने सिलेक्शन लाइन चाहिए. सो लेट्स डिस्कस. जैसे मैंने आपको बताया कि रोम चिप को डिज़ाइन करने के लिए हमें एक डिकोडर चाहिए. सो लेफ्ट हैंड साइड पर जो रेक्टेंगल है दैट इज़ अ डिकोडर और इसके लिए कुछ कॉम्बिनेशनल सर्किट्स भी चाहिए दैट इज़ ऑर गेट्स. इनका कनेक्शंस होता है डिकोडर में, राइट. और सभी ऑर गेट में कनेक्शंस एस्टेब्लिश करने के लिए हमें कुछ फ्यूजेस चाहिए क्योंकि इनके अंदर कुछ चार्ज आने वाला है. तो चार्ज के फॉर्मेट में इंफॉर्मेशन स्टोर होगी और आउटपुट जनरेट होगा. तो यहाँ पर हमें फ्यूजेस चाहिए. ये एक इलेक्ट्रॉनिक टर्म्स है जिसका मीनिंग होता है कि अगर किसी फ्लिप फ्लॉप में या किसी ट्रांजिस्टर में उतना वोल्टेज चला जाता है जितना उसको रिक्वायर्ड है तो उसको हम फ्यूज कंडीशन मानते हैं, राइट. सो यहाँ पर 64 साइज का डिकोडर है. तो 64 के लिए हमें टोटल सिलेक्शन लाइन कितनी चाहिए, तो 2 की पावर 6. सो यदि ब्लॉक डायग्राम यदि आप देखें तो जो 2 की पावर n है वो बताता है एड्रेस लाइन. 2 की पावर n बताता है एड्रेस लाइन और 2 की पावर n बताता है टोटल साइज ऑफ द रोम और m बताता था कि हर एक वर्ड में कितने बिट ऑक्यूपाई होने वाली है, राइट. तो यहाँ पे 6 क्रॉस 64 का मीनिंग है कि टोटल जो कंट्रोल सिग्नल होंगे डिकोडर में जो कि 64 अलग अलग लोकेशन को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करेंगे वो है यहाँ पे टोटल 64 लोकेशंस. हर एक लोकेशन पर एक वर्ड स्टोर होगा और हर एक वर्ड की जो लेंथ होगी वो m साइज की होगी. यहाँ पे जो m है वो है 4. तो अब क्योंकि 6 सिलेक्शन लाइन है, 6 इनपुट्स है, तो A0, A1, A2, A3, A4, A5 टोटल यहाँ पे 6 इनपुट्स हो चुके हैं. अभी जो 6 इनपुट्स है 2 के पावर 6 दैट इज 64 आउटपुट जनरेट करेंगे. तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ आउटपुट लाइन्स है दैट विल बी टोटल 64 इंडेक्स बाय 0 to 63. और फिर इनका सिलेक्शन, इनका जो कॉम्बिनेशन है और गेट लगेगा. तो हर एक और गेट में 4-4 आउटपुट लाइंस आने वाली है. सो टोटल यदि हम कैलकुलेट करें टोटल हमारे पास 64 है. हर एक और गेट में अगर हमारे पास 4 फ्यूजेस लगते हैं इनपुट सप्लाई करने के लिए, वोल्टेज सप्लाई करने के लिए, तो टोटल हमारे पास 64 × 4 दैट इज 256 फ्यूजेस लगने वाले हैं. सो ये एक कॉम्प्रेस फॉर्म है. यदि आप इसको प्रॉपर तरीके से बनाओगे तो 256 फ्यूजेस लगेंगे. यहाँ पे केवल 4 इनपुट 4 आउटपुट लाइन को हमने कॉम्बिनेशन किया हुआ है. बाकी इस तरह से टोटल 64 और गेट लगेंगे और हर एक और गेट में 4-4 इनपुट्स रहेंगे. सो इस तरह से एक रोम चिप डिज़ाइन की जाती है. रोम चिप में डेटा वर्ड्स को स्टोर किया जाता है और हर एक डेटा वर्ड को रैंडमली सिलेक्ट किया जाता है रीड करने के लिए और फिर सीक्वेंस से उनको रीड करके रोम चिप के डेटा को प्रॉपर रीड किया जाता है. तो जैसा आपने डिकोडर की वर्किंग समझी थी एज इट इज़ वर्किंग रोम चिप की होती है.
क्योंकि रोम चिप को डिज़ाइन करने के लिए डिकोडर ही यूज़ किए जाते हैं। तो यदि आपको डिकोडर का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप आसानी से रोम चिप का भी डिज़ाइन समझ सकते हैं। नाउ दिस रीड ओनली मेमोरी कंसिस्ट ऑफ 64 वर्ड्स। जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमने ऊपर डिज़ाइन किया है वो 64 वर्ड को रखने वाली एक रोम चिप है, और हर एक वर्ड की जो साइज है वो है 4 बिट। सो देयर वुड बी 4 आउटपुट लाइन्स। यदि हमारे पास कोई भी वर्ड हमें आउटपुट में चाहिए और हर एक वर्ड का जो लेंथ है वो 4 बिट है, तो 4 बिट की ही हमें आउटपुट लाइन लगेगी, क्योंकि एक आउटपुट लाइन पर 1 बिट जनरेट होगा। सो 4 बिट में 4 बिट जनरेट होगी, दैट मीन्स 4 आउटपुट लाइन्स हमें रिक्वायर्ड होगी। एंड वन ऑफ द 64 वर्ड्स अवेलेबल ऑन द आउटपुट लाइन्स इज डिटरमाइंड फ्रॉम अ 6 इनपुट। और यदि हमें 64 वर्ड्स को जो कि हमारे रोम चिप में अवेलेबल है उनको यदि हमें डिटरमाइन करना है या सिलेक्ट करना है तो हमें रिक्वायर्ड होंगे 6 इनपुट लाइन्स। एज वी हैव ओनली 6 इनपुट लाइन्स बिकॉज इन द रोम वी हैव 2 raised to the power 6 इज इक्वल टू 64। सो हमने मल्टीप्लेक्सर में भी इसका लॉजिक समझा था कि 2 के पावर 6 है जो बताते हैं टोटल नंबर ऑफ मेमोरी सेल्स और टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स कितने अवेलेबल हैं। तो 2 के पावर 6 का मीनिंग होता है 64। सो वी कैन स्पेसिफाई 64 एड्रेसेस और मिन टर्म्स। फॉर ईच एड्रेस इनपुट देयर इज अ यूनिक सिलेक्टेड वर्ड्स। जो भी आप इनपुट पास करोगे उसमें एक सिलेक्टेड वर्ड जो कि यूनिक होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल इफ द इनपुट एड्रेस इज 000000, दैट मीन्स ये डेसिमल में जनरेट करेगा 0। सो वर्ड नंबर 0 विल बी सिलेक्टेड एंड अप्लाई टू द आउटपुट लाइन्स। सो वर्ड नंबर 0 पर जो भी 4 बिट प्रेजेंट होगी वो आउटपुट लाइन पे ट्रांसफर हो जाएगी और वो हमें रिसीव हो जाएगा। लेट सपोज इफ इनपुट एड्रेस इज 111111, वर्ड्स नंबर 63 विल बी सिलेक्टेड एंड इट विल बी अप्लाइड टू द आउटपुट लाइन्स। सो डिपेंड करेगा हम किस तरह का इनपुट सप्लाई कर रहे हैं, उस इनपुट के बेस पर जो भी डेसिमल नोटेशन जनरेट होगा वो पर्टिकुलर आउटपुट लाइन सिलेक्ट हो जाएगी और वहाँ का डेटा रीड हो जाएगा, राइट। सो दिस इज द एक्चुअल वर्किंग ऑफ रोम चिप। किस तरह से आपको इनपुट सप्लाई करना है, क्या साइज होगी रोम चिप की, उस साइज में कितने वर्ड्स होते हैं, हर एक वर्ड्स की लेंथ कितनी है, वो सभी यहाँ पे डिफाइन किया गया है। तो फिर से मैं आपको ब्लॉक डायग्राम दिखाता हूँ। एक ब्लॉक डायग्राम रोम चिप का जिसमें n इनपुट्स होते हैं, जो भी आउटपुट हमें सिलेक्ट करना है उस बेस पर हम इनपुट पास करते हैं। 2 के पावर n बताता है रोम चिप का टोटल स्टोरेज, रोम चिप में टोटल कितने वर्ड्स स्टोर हो सकते हैं, इट विल बी डिटरमाइंड बाय 2 raised to the power n, जहाँ पर n है सिलेक्शन लाइन और इनपुट्स, राइट। m यहाँ पे डिनोट करता है हर एक वर्ड, दैट मीन्स 2 के पावर n वर्ड्स अगर हमारे पास रोम चिप में अवेलेबल है तो हर एक वर्ड की लेंथ कितनी है। सो m डिटरमाइंड लेंथ ऑफ द वर्ड्स, ईच वर्ड्स स्टोर इन टू द रैम रोम चिप, और जितनी साइज का वर्ड्स होगा, दैट मीन्स m साइज का अगर वर्ड है तो वही वर्ड जो आउटपुट में जनरेट होगा उसकी भी साइज m होगी, राइट। तो दिस इज द ब्लॉक डायग्राम। फिर से मुझे एक रिकॉल करना जरूरी था, क्योंकि हो सकता है फर्स्ट टाइम में आप ये ब्लॉक डायग्राम नहीं समझे हो, तो इंटरनल स्ट्रक्चर समझने के बाद आपको क्लियर होता है कि किस तरह से ब्लॉक डायग्राम बन सकता है। अब इसका जो साइज होगा वो कोई भी रेंडमली साइज नहीं होगा, आप सिलेक्शन लाइन के बेस पर ही रोम साइज को डिसाइज कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। जैसे 64 साइज का हो सकता है, तो यहाँ पे 6 x 64 होगा, या 5 x 64 नहीं हो सकता, क्योंकि 5 यदि सिलेक्शन लाइन है तो वो कभी भी
64 डिफरेंट लोकेशन जो यूनिक लोकेशन है उसके एड्रेस को स्पेसिफाई नहीं कर सकता। तो अगर यहाँ पे 5 इनपुट्स लाइन है तो 2^5 होगा, दैट इज 32। तो यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे 32 आएगा, यहाँ पर 4 है तो यहाँ पर 2^4 दैट इज 16। तो अगर 4 है तो यहाँ पे 16 आएगा, अगर यहाँ पे 3 है तो यहाँ पर 8 आएगा, यहाँ पे 2 है तो यहाँ पर 4 आएगा, राइट। तो डिकोडर्स की जो साइज अवेलेबल है एज इट इज रोम की साइज अवेलेबल होती है। आप रेंडमली किसी भी इवन ऑड साइज में रोम चिप डिजाइन नहीं कर सकते, तो उसका एक स्पेसिफिक पैटर्न है। इसी पैटर्न में हमें सिलेक्शन लाइन देनी होती है जो कि इनपुट का रूप रहती है, और उसी बेस पर हम 2n कर दें, जहाँ पर n इनपुट है उस बेस पर हमें टोटल रोम की कैपेसिटी पता चलती है, और फिर हम उस पैटर्न में अपने डेटा को स्टोर करते हैं, अपने प्रोग्राम को स्टोर करते हैं। ओके, नाउ द टाइप्स ऑफ रोम। ये तो हुई बात अभी तक रोम क्या है, किस तरह से वो रीड ओनली मेमोरी है, किस तरह से उसमें फ्यूजेस लगे होते हैं, ब्लॉक डायग्राम क्या था, राइट, किस पर्पस में यूज होती है, उसका इंटरनल स्ट्रक्चर, दिस इज ऑल अबाउट रोम चिप। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टाइप्स ऑफ रोम। जैसे मैंने आपको बताया था कि रोम चिप के बहुत सारे टाइप्स हैं, अलग अलग वैरायटी में रोम चिप अवेलेबल होती है। फर्स्ट है मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी, एम रोम। इट इज द ओल्डेस्ट टाइप ऑफ रीड ओनली मेमोरी, सबसे फर्स्ट वर्जन मान के चलें या सबसे पहला टाइप जो रीड ओनली मेमोरी का था, दैट वाज मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी। इट हैज़ बिकम ऑब्सोल्यूट, सो इट इज़ नॉट यूज्ड एनीवेयर इन टूडेज वर्ल्ड। ये टोटली एब्सोल्यूट हो चुकी है, मार्केट से टोटली वॉश आउट हो चुकी है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे ड्रॉबैक थे, क्योंकि एक बार इसमें कंटेंट को लिख दिया जाता है, प्रोग्राम को राइट कर दिया जाता है, देन वी कैन नॉट एबल टू इरेज और रीप्रोग्राम्स और रीराइट, वी कैन नॉट एबल इन दिस डिवाइस और सर्किट, सो इट इज़ टोटली ऑब्सोल्यूट इन टूडेज वर्ल्ड। इट इज़ अ हार्डवेयर मेमोरी डिवाइस इन विच प्रोग्राम एंड इंस्ट्रक्शंस आर स्टोर्ड एट द टाइम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बाय द मैन्युफैक्चरर। हमें पता है कि ये एक ऐसी डिवाइस है जो कि एक ही बार इसके अंदर प्रोग्राम को लिखे जाते हैं, और वो प्रोग्राम और डेटा कौन लिखेगा, जो उसको डिज़ाइन कर रहा हो, दैट मीन्स मैन्युफैक्चरर कंपनी। सो इट इज़ प्रोग्राम्ड ड्यूरिंग द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, कैन नॉट बी मॉडिफाइड, रीप्रोग्राम्ड और इरेज्ड लेटर। सो एक बार लिखने के बाद उसे हम रीप्रोग्रामिंग नहीं कर सकते, इरेज नहीं कर सकते उसका डेटा, मॉडिफाई नहीं कर सकते, दैट इज बिकम अ बिग डिसएडवांटेज ऑफ एम रोम चिप। सो वी नीड टू डेवलप अनदर। द एम रोम चिप्स आर मेड ऑफ इंटीग्रेटेड सर्किट, किससे बनी होती है, मास्क्ड प्रोग्राम्ड, मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी जो चिप है वो इंटीग्रेटेड सर्किट से मिलकर बनी होती है। चिप्स सेंड्स अ करेंट थ्रू अ पर्टिकुलर इनपुट आउटपुट पाथवे, डिटरमाइन द लोकेशन ऑफ फ्यूजेस एमंग द रोज एंड कॉलम ऑन द चिप। इसका इंटरनल डायग्राम वैसा ही होता है, इसमें भी कुछ इनपुट्स होते हैं, सिलेक्शन लाइन होती है और फ्यूजेस लगे होते हैं, किस तरह से आपने उसका पाथवे तैयार किया है, कनेक्शन किस तरह से दिया हुआ है आउटपुट लाइन का और गेट के साथ, उस हिसाब से उसकी लोकेशन डिटरमाइन होती है। द करेंट हैज़ टू पास अलॉन्ग अ फ्यूज इनेबल्ड पाथ, जो भी पाथ इनेबल्ड होता है उससे फ्यूज में करेंट पास होता है, सो इट कैन रिटर्न ओनली वाया द आउटपुट ऑफ आउटपुट द मैन्युफैक्चरर चूजेस। सो आउटपुट वही जनरेट होता है जो हम चूज करते हैं, दैट मीन्स इनपुट के बेस पर आउटपुट सेलेक्ट होता है। दिस इज द रीजन द री राइटिंग एंड एनी अदर मॉडिफिकेशन इज नॉट पॉसिबल इन द मेमोरी। इज इम्पॉसिबल इन द मेमोरी, तो इसलिए दोबारा हम उसको फ्यूज नहीं कर सकते। एक बार ट्रांजिस्टर में सेचुरेशन आ जाता है, उसको
जितना वोल्टेज मिलना चाहिए था उतना वोल्टेज उसे मिल जाता है, तो वो फ्यूज़ हो जाता है। उसके बाद हम दोबारा उसमें उतना वोल्टेज अप्लाई नहीं कर सकते, तो इसी सिचुएशन को हम बोलते हैं फ्यूज़। एक बार ट्रांजिस्टर फ्यूज़ हो जाए तो फिर हम उसमें दोबारा उतना वोल्टेज अप्लाई नहीं कर सकते, ये दोबारा हम उतना वोल्टेज उसको नहीं दे सकते क्योंकि वो ट्रांजिस्टर फ्यूज़ हो चुका है। और यही कॉन्सेप्ट था कि उससे हम रीराइटिंग दोबारा नहीं कर सकते थे। सो दिस इज़ द रीज़न द रीराइटिंग एंड एनी अदर मॉडिफिकेशन इज इम्पॉसिबल इन द मेमोरी। नाउ सेकेंड टाइप था प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, पी रोम इज अ ब्लैंक वर्जन ऑफ रोम, इट इज मैन्युफैक्चर्ड एज अ ब्लैंक मेमोरी एंड प्रोग्राम्ड आफ्टर मैन्युफैक्चरिंग। वी कैन से दैट इट इज कैप्ट ब्लैंक एट द टाइम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। यू कैन परचेज एंड देन प्रोग्राम इट वंस यूजिंग अ स्पेशल टूल कॉल अ प्रोग्रामर। सो रोम चिप का ही ब्लैंक वर्जन कहलाता है पी रोम, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। आप आसानी से ब्लैंक मेमोरी को परचेस कर सकते हैं और आपके जो भी रिक्वायरमेंट है आप उस तरह के प्रोग्राम्स को उस रोम चिप में राइट कर सकते हैं। इन द चिप द करेंट ट्रैवल थ्रू ऑल पॉसिबल पाथवे। इस चिप में भी जो करेंट पास होता है वो उसके जो भी पाथवे होंगे, जो भी लाइंस आपने बनाई होगी, जो सर्किटरी उसकी बनी होगी, उसी पॉसिबल पाथवे के साथ करंट ट्रैवल करेगा। द प्रोग्रामर कैन चूज वन पर्टिकुलर पाथ फॉर करंट बाय बर्निंग अनवांटेड फ्यूज। और उसी लाइन के थ्रू जो भी पाथवे तैयार होगा, और वो जो पाथवे होगा वो इनपुट के बेस पे तैयार होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि यदि 00 पर वर्ड नंबर 0 सेलेक्ट हो रहा है जिसकी कैपेसिटी 2 बिट्स की है, तो 00 पर पहली लाइन सेलेक्ट होगी, ये बनेगा पाथवे, राइट? और वो फिर अनवांटेड फ्यूज करेगा बाय सेंडिंग हाई वोल्टेज थ्रू देम। द यूजर हैज द अपॉर्चुनिटी टू प्रोग्राम इट और टू ऐड डेटा एंड द इंस्ट्रक्शंस एज पर हिज रिक्वायरमेंट। सो कौन से गेट्स में फ्यूज करना है, कौन से ट्रांजिस्टर को फ्यूज करना है, ये यूजर के पास अपॉर्चुनिटी होती है कि वो अपने प्रोग्राम से इस तरह के इंस्ट्रक्शंस अप्लाई करें ताकि वही आउटपुट लाइन और अपना वोल्टेज उस और गेट में ट्रांसफर कर दे। ड्यू टू दिस रीजन इट इज नोन एज यूजर प्रोग्राम्ड रोम, एज अ यूजर कैन प्रोग्राम इट, क्योंकि यूजर इसके अंदर उनको फ्यूज कर रहा है, डेटा फिल कर रहा है कि उसके अंदर कौन से इंस्ट्रक्शंस होने चाहिए, इसलिए इसे यूजर प्रोग्राम्ड रीड ओनली मेमोरी भी कहा जाता है। टू राइट डेटा ऑन टू अ रोम पी रोम चिप अ डिवाइस कॉल्ड प्रोम प्रोग्रामर और प्रोम बर्नर इज यूज्ड। यदि हमें पी रोम चिप में कुछ भी डेटा राइट करना है तो हमें पी रोम प्रोग्रामर चाहिए या फिर पी रोम बर्नर चाहिए। सो एक डिवाइस होती है जिसके थ्रू हम इस तरह की राइटिंग परफॉर्म कर सकते हैं। द प्रोसेस और प्रोग्रामिंग अ पी रोम इज नोन एज बर्निंग द रोम। ये बर्निंग आपने वर्ड सुना होगा, जब आप सीडी या डीवीडी को कुछ भी उसके अंदर डेटा जब आप राइट करते हो तो उसकी एप्लीकेशन में जो सीडी राइटिंग की जो एप्लीकेशंस होती है, राइट, नैरो सबसे पॉपुलर एप्लीकेशंस है जिसके थ्रू हम सीडी या डीवीडी को बनाते हैं, तो वहाँ पे एक बर्निंग का ऑप्शन आता है। जब आप बर्न पे क्लिक करते हो तभी वो डीवीडी में कंटेंट को राइट करना स्टार्ट कर देता है, राइट? सो बर्निंग का मीनिंग यहाँ पर यह है कि आप अगर किसी स्टोरेज डिवाइस पर डेटा को राइट कर रहे हो, इसका मीनिंग है कि वहाँ पर आप कई सारे फ्यूजेस बना रहे हो। सीडी और डीवीडी में मैग्नेटिक स्पॉट बनते हैं जिसका मीनिंग है बर्निंग। और यहाँ पर रोम चिप में क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, वहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है, कैपेसिटर्स है, उसके अंदर चार्ज जाके उनको फ्यूज कर देते हैं।
इसलिए इस प्रोसेस को यहाँ पे कहा जाता है बर्निंग ऑफ द रोम. वंस इट इज प्रोग्राम्ड, एक बार जब ये प्रोग्राम्ड हो जाती है, द डेटा कैन नॉट बी मॉडिफाइड लेटर, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड वन टाइम प्रोग्रामेबल डिवाइस. तो एक बार यूजर को परमिशन है कि उसको वो ब्लैंक अवेलेबल होगी, उसे जो भी डेटा या प्रोग्राम उस प्रोम चिप में राइट करना है वो अपने प्रोग्राम्स को तैयार करें, उस हिसाब से डिकोडर्स तैयार करें, फिर डिकोडर उस तरह से फ्यूजेस अप्लाई करना स्टार्ट करेगा और जो प्रोम चिप है वो फ्यूजेस के थ्रू डेटा को राइट कर देगी. और फिर राइट होने के बाद उसके अंदर मॉडिफिकेशंस पॉसिबल नहीं है. सो वन टाइम प्रोग्रामेबल डिवाइस कहलाती है, क्योंकि एक बार यूजर को परमिशन मिलती है, उसके बाद नहीं. यूजेस अगर देखें, इट इज यूज्ड इन सेल फोन, डेटा फिलिंग होता है, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिट की जाती है. आप देख सकते हैं अपने मोबाइल में जो डिवाइस इन्फॉर्मेशन है वो सभी एक रोम चिप में फिट की जाती है, और वो कंपनी का ऑनर है, मैन्युफैक्चरर है, वही उसकी रोम चिप में वो डेटा फिट करेगा कि आपके मोबाइल की रैम, सीपीयू क्या है, स्पीड कितनी है, रोम चिप कितनी है, वो सभी इन्फॉर्मेशन जो सेल फोन्स में फिट होती है वो रोम चिप में फिट होती है. वीडियो गेम्स के जो कंसोल्स होते हैं उसमें भी मैन्युफैक्चरर एक बार फिट करता है, या कोई प्रोग्रामर फिट करता है. मेडिकल डिवाइसेस, RFID टैग्स, ये जो रेडियो फ्रिक्वेंसी काम करते हैं चिप. लगाते आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ हो. आज के लेक्चर में मैं इतना ही कंटेंट रखता हूँ. नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट जो टाइप है, इरेजेबल एंड प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, इस पे हम लोग बात करेंगे. और नेक्स्ट होगा इलेक्ट्रिकल इरेजेबल एंड प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे. और लास्ट होगा हमारा फ्लैश मेमोरी. तो इतनी तरह की रोम चिप अवेलेबल होती है, सभी का अपना अपना पर्पस है, सभी का डिजाइन है. दिस इज ऑल अबाउट टुडेज कंटेंट. यहाँ अगर कोई डाउट हो तो डिस्कस कर सकते.